ये हमने इसको हम पिज़्ज़ा बनाने जा रहे हैं। माइक्रोवेव कनेक्शन दबाया, 180 टेम्परेचर लिया और प्रीहीटिंग स्टार्ट कर दी। जैसे ये प्रीहीटिंग ये प्रीहीटिंग रेडी है, देन माइक्रोवेव के अंदर डोर खोला और इसके अंदर जो पिज़्ज़ा अब रेडी करते हैं रेगुलर, मैंने पिज़्ज़ा बेस लिया है, इसके अंदर जो वेजिटेबल डाले हैं और चीज़ डाला है, देन माइक्रोवेव के अंदर रख के इसको मैं 12 मिनट के लिए बेक कर लूँगा। देखिए पिज़्ज़ा अब रेडी होने वाला है। ये रेडी हमने निकाला। देखिए ये पिज़्ज़ा रेडी है। अब इसे हम सर्व करते हैं।